देख सकते हो अभी हम लोग एक ब्रिज के ऊपर में और देखो ये एक सीन है, देख सकते हो ये कितना बड़ा स्ट्रीम है। ये और ये तीन एक साथ है। इस साइड में भी है। ये है और एक स्ट्रीम, ऐसे बोल रहा हूँ वो ये तीनों स्ट्रीम एक स्ट्रीम में कन्वर्ट हो रहे एक जगह पर, क्योंकि एक स्ट्रीम बन जा रहे वही तीनों स्ट्रीम ये इस साइड से ऐसे दिखते हैं और ऊपर में देख सकते हो आधा एकदम थोड़ा सा एकदम लाइट वाला है और उसके बाकी का पूरा देख सकते हो। इस टाइप का जगह है पूरे अरुणाचल में, और वो है और एक घर पता नहीं किसका है। ये लो गाड़ी है हम लोग का, मैं तो अभी गाड़ी के अंदर बैठने जा रहा हूँ। गाइस अभी हम लोग इस वाले जैसे आ रहे हैं और इस